दोस्तों आज मैं आपको एक एडवाइस देना चाहूंगा। अच्छा, नशे नहीं करना चाहिए, क्या बात कर रहे हैं? क्योंकि जो इंसान नशा करता है उसकी हालत ऐसी हो जाती है। शुभम भाई पूरा प्लेन क्यों उठाना है? अरे यार ऐसा है कि एक दिन हम जा रहे थे अपने दोस्त से मिलने के लिए और फिर अचानक हमारा उड़ाने का मन कर गया और पायलट मेरे को मना कर रहा है। मैंने उसको बताया कि भाई हम किंग ऑफ उज्जैन है, राजा है हम, और साला वो गया वहीं पर डर और ये पूरी प्लेन फिर हम उठा लाए अपने। पूरा प्लेन उठा लाएं। अबे नटखट चोर, क्या करूं यार, गाली नहीं दे सकता। गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखेगी। प्लेन को तो पता नहीं, मगर सस्ते नशे करके इसका दिमाग जरूर फ्लाइट मोड में चला गया है। मैं नहीं मानता। देखो भाई, आपकी भलाई के लिए कह रहा हूँ, ये सस्ते नशे छोड़ दो। किसी दिन पागल खाने वाली गाड़ी आएगी और आपको जरूर उठा के ले जाएगी। बात तो सही है।